पूरे 6 पीस है, मैंने एक के ऊपर एक रख दिया है। ये देखो, चलो इसे कट करते हैं। और एक ये रैपर है, ये देखो। वाह, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है यार, बड़ा है। ऊपर का तो काफ़ी अच्छा है, ये देखो ऊपर से अच्छा है और अंदर भी कुछ है। ये देखो प्लास्टिक लगा हुआ है। खुल गया। अंदर भी एक टिफिन है, तो इसको भी ओपन करते हैं। सब्जेक्ट नहीं ले पा रहा है क्या? टिफिन और है, इसके अंदर भी टिफिन है। टोटल 6 वेट कर रही हैं देखने के लिए, क्योंकि उनके लिए ही मैंने मंगाया है। उनको नीड था इसका, तो मैंने मंगाया है। सॉरी, इसके अंदर भी एक पैकेट भाई।